उल्टा लेट जाइए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। एक बार लंबा सांस छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। करवट लीजिए तो मैं तरफ एक तरफा। ऊपर का पैर मोड़िए, थोड़ा सा किनारे रखिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। एक और, छोड़िए। पहले से तो ठीक, इधर आइए। लंबा सांस छोड़िए, सीधा हो जाइए। करवट लेके उठ जाइए, करवट लेके उठ जाइए। चलिए, थोड़ा सा चल लीजिए। यही वाला थोड़ा टानता है बस, और पैर में ना? हाँ, पैर में, और कुछ नहीं है। दर्द तो कमर का बहुत ही रिलीफ है। कैसा टान रहा, कैसे? ये जैसे है ना, तो मतलब थोड़ा टटेनी टाइप का नहीं होता, ऐसे कब है ना, तो थोड़ा टानता है, थोड़ा टानता है।